नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, मेरी बहनें, सबको नमस्कार। मैं अभय कुमार शाह। मैं आपको बताते रहता हूँ मुद्राओं के जरिए बीमारियों का इलाज। आज हम देखेंगे कि खांसी का इलाज मुद्राओं के जरिए कैसे किया जाता है। खांसी के दो टाइप्स हैं। एक है गीली खांसी, जिसमें कफ होता है, बलगम होता है, छाती भरी हुई रहती है, कभी कभी नाक भी बंद होता है और खांसने पर बलगम आता है, कफ आता है। और दूसरी खांसी जो होती है वो होती है सूखी खांसी, जिसमें गले में इरिटेशन होता है, कांटे की तरह चुभता है और वो इरिटेशन टालने के लिए हमारा शरीर खांसी कर करके वो इरिटेशन को कवर करने की, मेकअप करने की कोशिश करते रहता है। दोस्तों, इसके पहले मैं ये आपको बताता हूँ कि 6-6 महीने के जो रोगी हैं, जिनके कई तरीकों से इलाज करने के बावजूद जिनकी ये सूखी खांसी ठीक नहीं हो रही थी, बस 3 या 4 दिन के मुद्राओं के अभ्यास से उन्हें बिल्कुल ठीक लगने लगा है। आइए देखते हैं कि गीली खांसी का इलाज कैसे करते हैं। इसके लिए 2 मुद्राएं मैं आपको बताऊंगा। पहली है लिंग मुद्रा और दूसरी है सूर्य मुद्रा। दोस्तों, आइए देखते हैं कि लिंग मुद्रा किस तरीके से की जाती है। दोस्तों, ध्यान रहे, आप जितने दिन के लिए लिंग मुद्रा और सूर्य मुद्रा का अभ्यास कर रहे हैं, तब तक आप भरपूर लिक्विड्स, प्रवाही पदार्थ लें, जैसे कि पानी, शरबत, छाछ, फ्रूट जूसेस, सूप्स। जितने तरीके से लिक्विड्स आप ले सकते हैं उतने लिक्विड्स लें, क्योंकि लिंग मुद्रा और सूर्य मुद्रा से शरीर में ऊष्मा बढ़ता है, शरीर के अंदर का टेम्परेचर बढ़ता है और पानी की कमी हो सकती है। इसलिए आप ध्यान ये रखिए कि जब तक लिंग मुद्रा और सूर्य मुद्रा आप जितने दिनों कर रहे हैं, उतने दिनों आपका लिक्विड इनटेक जो है सामान्य से, नॉर्मल से थोड़ा अधिक रहना चाहिए, थोड़ा ज्यादा रहना चाहिए। अब हम देखेंगे कि सूर्य मुद्रा कैसे करनी है। ये बन गई सूर्य मुद्रा। ये शरीर का अंतर्गत तापमान इस कदर बढ़ाती है कि हमारा पूरा बलगम सूख जाता है। तो आइए देखते हैं कि सूखी खांसी का इलाज किस तरीके से करते हैं। बहुत आसान है, बहुत सीधा साधा तरीका है और सिर्फ एक मुद्रा करनी है। हम जो मुद्रा देखने जा रहे हैं उसका नाम है वरुण मुद्रा। वरुण मुद्रा हमें एक ही बार में 30 मिनट करनी है या 16-16 मिनट दिन में 3 बार करनी है। अगर 16 मिनट 3 बार करें तो बहुत ही फायदेमंद है। आप जरूर इसे 16 मिनट 3 बार करें। ये शरीर में जल तत्व का संतुलन करती है, जल तत्व को बढ़ाती है। ये एकदम अक्सर इलाज है, बिल्कुल 100% कारगर है। इसको आप जरूर करेगा। धन्यवाद।